हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आई होप सब अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो हम कंपैरिजन करने वाले हैं टॉप लोडिंग वर्सेस फ्रंट लोडिंग। यानी दोस्तों, अगर हम कोई एक वॉशिंग मशीन लेने के लिए सोचते हो तो हमारे दिमाग में कन्फ्यूजन आता है, टॉप लोडिंग वाली फुल्ली ऑटोमेटिक ले या फ्रंट लोडिंग वाली फुल्ली ऑटोमेटिक ले। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये सारे डाउट क्लियर करेंगे और आपको बताएंगे कि टॉप लोडिंग और फ्रंट लोडिंग में मेजर डिफरेंट क्या होते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो को अंत तक जरूर देखना, स्किप करके मत देखना। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले कहना चाहता हूं, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर करें। तो दोस्तों, अब बात करते हैं हम पहले पैरामीटर की। यानी दोस्तों, अगर हम मार्केट में जाते हैं या हम कोई वॉशिंग मशीन खरीदने की प्लान कर रहे हो तो पहला कन्फ्यूजन ये होता है हमारा कि हम फ्रंट लोडिंग ले या टॉप लोडिंग ले, कौन सी वॉशिंग मशीन ले। ठीक है, तो वो कन्फ्यूज़न हम दूर करेंगे हमारे पहले पैरामीटर पे। तो हमारे पहला पैरामीटर में आता है दोस्तों वॉशिंग क्वालिटी, यानी कौन सी वॉशिंग मशीन में सबसे अच्छी वॉशिंग क्वालिटी मिलती है। दोस्तों, वॉशिंग क्वालिटी सबसे अच्छी आपको मिलती है फ्रंट लोडिंग में। फ्रंट लोडिंग में आपको सबसे अच्छी वॉशिंग क्वालिटी मिलती है। यानी अगर आपके कपड़ों पे कोई दाग धब्बे लगे हैं, चाहे वो कॉलर हो या कफ हो या आपके कपड़ों पे कोई किसी भी प्रकार का धब्बा आ गया हो, फ्रंट लोडिंग में अगर आप कपड़े धोते हो तो सारे के सारे दाग धब्बे आसानी से निकल जाते हैं और आपको उस कपड़े पे ब्रश मारने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है कि फ्रंट लोडिंग में इतनी अच्छी आपको वॉशिंग क्वालिटी मिलती है। वहीं अगर टॉप लोडिंग की बात करें, अगर आपके रेगुलर डेली यूज़ वाले कपड़े हैं तो उसमें आसानी से साफ़ हो जाते हैं। अगर आपके कपड़ों के कॉलर और कफ ज़्यादा गंदे हैं या ये बोलो कि आपके कपड़ों पे दाग धब्बे ज़्यादा लगे हैं तो वहाँ टॉप लोडिंग में आपको काफ़ी टाइम तक सोकिंग करके रखना पड़ेगा या फिर आपको ब्रश मारने की नौबत आती है, ब्रश मारना ही पड़ता है। अब बात करते हैं दोस्तों वाटर कंजप्शन की, यानी किस वॉशिंग मशीन में सबसे ज़्यादा पानी का यूजेस होता है या इस्तेमाल होता है। दोस्तों, अगर आप टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन ले रहे हो तो आपने देखा रहेगा टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन का जो ड्रम होता है वर्टिकल ही होता है और टॉप लोडिंग में जो वॉशिंग का तरीका होता है वो प्रेशर वॉश के थ्रू होता है। यानी पानी का जो प्रेशर होता है और पल्सिटी जगह प्रेशर होता है उसके थ्रू आपको एक वॉशिंग मिलती है। तो इसलिए टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन में ऑलमोस्ट 6 से 7 बकेट पानी का इस्तेमाल होता है। वहीं अगर हम फ्रंट लोडिंग का बात करें तो फ्रंट लोडिंग में जो वॉशिंग का तरीका होता है डंबल वॉश के थ्रू होता है, डंबल वॉश के थ्रू, जिससे फ्रंट लोडिंग में आपको सिर्फ 3 से 4 बकेट पानी ही लगता है। यानी वाटर सेविंग आपकी फ्रंट लोडिंग में सबसे ज़्यादा होती है। दोस्तों, अब बात करते हैं ड्राइंग की, यानी कौन सी वॉशिंग मशीन में सबसे अच्छी ड्राइंग एफिशिएंसी मिलती है, टॉप लोडिंग में या फ्रंट लोडिंग में। तो दोस्तों, पहले बात करते हैं हम टॉप लोडिंग की। दोस्तों, टॉप लोडिंग में जो ड्राइंग एफिशिएंसी मिलती है ऑलमोस्ट 55 टू 60% की मिलती है, अप टू 60% की। उसका रीज़न ये होता है, टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन में जो मैक्सिमम आरपीएम होता है ऑलमोस्ट 780 होता है, 750 से 780 होता है मैक्स टू मैक्स। इसलिए आपको ऑलमोस्ट 65% की मैक्सिमम आपको ड्राइंग एफिशिएंसी मिल जाती है। वहीं अगर हम फ्रंट लोडिंग की बात करें तो फ्रंट लोडिंग का जो मिनिमम आरपीएम होता है वो 800 आरपीएम से स्टार्ट होता है और उसका मैक्सिमम आरपीएम 1400 तक जाता है। इसलिए फ्रंट लोडिंग में आपको 75 टू 80% के कपड़े 75 टू 80% तक आपके कपड़े अच्छे खासे ड्राई हो जाते हैं। पंखे के नीचे आपको थोड़ी देर डालना होता है, फटाफट आपके कपड़े सूख जाते हैं फ्रंट लोडिंग के अंदर। यानी ड्राइंग के मामले में फ्रंट लोडिंग काफ़ी आगे है। वहीं फ्रंट लोडिंग ड्राइंग के मामले में भी आगे हैं और वॉशिंग क्वालिटी के मामले में भी आगे हैं। वैसे तो दोस्तों दोनों ही वॉशिंग मशीन अपनी जगह पे अच्छी है, तो ये नहीं बोलूँगा कि टॉप लोडिंग बेकार है। टॉप लोडिंग भी अपनी जगह पे एक सबसे अच्छी वॉशिंग मशीन है, फ्रंट लोडिंग अपनी जगह पे एक अच्छी बेस्ट मशीन है। अगर आपके यहाँ मूवेबिलिटी की इशू है, यानी अगर आपके यहाँ स्पेस का प्रॉब्लम है तो आपको टॉप लोडिंग लेनी चाहिए कि टॉप लोडिंग काफ़ी कॉम्पैक्ट होती है। टॉप लोडिंग का जो डायमेंशन होता है 21/22 होता है, यानी 21 इंच का उसका विड्थ होता है, 22 इंच का डेप्थ होता है और अराउंड 40 इंच की उसकी हाइट होती है, 39 टू 40 इंच की हाइट होती है। वहीं अगर हम फ्रंट लोडिंग की बात करें तो 24/24 यानी 24/24 इंच का उसका डायमेंशन होता है, 24 इंच का विड्थ, 24 इंच का डेप्थ। यानी टॉप लोडिंग जगह कम लेती है, फ्रंट लोडिंग जगह ज़्यादा लेती है। और फ्रंट लोडिंग जो होती है वजन में काफ़ी हेवी होती है, उसे आप मूव नहीं कर सकते हो। यानी टॉप फ्रंट लोडिंग रखने के लिए आपको एक फिक्स स्पेस चाहिए होता है और उस पर आप ट्रॉली का इस्तेमाल भी नहीं कर सकते हो, यानी एक फिक्स जगह पे उसे रखनी है।
लेकिन अगर आपके पास जगह का प्रॉब्लम है तो आप टॉप लोडिंग लीजिए, क्योंकि उसे आप इजीली मूव कर सकते हो और आपकी कम जगह लेती है टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन। अब बात करते हैं दोस्तों अगर पावर कंजप्शन की, यानी किस वॉशिंग मशीन में सबसे ज़्यादा पावर सेविंग होती है। पावर सेविंग के मामले में दोस्तों टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन सबसे आगे होती है, यानी उसका जो टाइमिंग होता है काफ़ी कम होता है। मैक्सिमम टॉप लोडिंग में गीज़र का इस्तेमाल नहीं होता है, इसलिए ऑब्वियसली सी बात है जिस वॉशिंग मशीन में गीज़र नहीं होगा उसमें इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन कम होगा, यानी पावर सेविंग ज़्यादा होगी। और दोस्तों अगर बात करें तो फ्रंट लोडिंग की, सारे ही किसी भी ब्रांड का फ्रंट लोडिंग हो, सारे ही फ्रंट लोडिंग में गीज़र का इस्तेमाल होता है। और फ्रंट लोडिंग का जो वॉशिंग साइकिल होता है मिनिमम 1 घंटे का होता है, तो इसलिए फ्रंट लोडिंग में जो पावर कंजप्शन होता है, फ्रंट लोडिंग का पावर कंजप्शन ज़्यादा होता है। अगर ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो दोस्तों ड्यूरेबिलिटी के मामले में दोनों ही मशीन अच्छी है। वो डिपेंड करता है आप मशीन को कैसे इस्तेमाल कर रहे हो और मशीन पे किस तरह से ध्यान दे रहे हो और उसकी मेंटेनेंस पे आप किस तरह से काम कर रहे हो। दोस्तों अगर आप कोई भी मशीन लो, चाहे फ्रंट लोडिंग हो टॉप लोडिंग हो, आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान रखनी पड़ेगी, कपड़े धोने के बाद मशीन पे अगर कहीं भी पानी लगता है तो पूरा मॉइस्चर आपको क्लीन करना है, ठीक है। अगर आप ये चीज़ों को ध्यान देंगे तो आपकी मशीन में कभी ख़राब नहीं आएगी। दूसरा आपको ध्यान देना है कि वॉशिंग मशीन के अंदर ड्रम क्लीनिंग का प्रोग्राम होता है। हर महीने में एक बार आपको ड्रम क्लीनिंग का प्रोग्राम यूज़ करना है और उसको ड्रम को क्लीन करना पड़ेगा। उसके अंदर की जो गंदगी होगी वो अगर टाइम टू टाइम अगर आप निकालते रहोगे तो मशीन के अंदर कोई भी खराबी नहीं आएगी। फ्रंट लोडिंग में भी ऐसे ही होता है। फ्रंट लोडिंग में भी आपको महीने में एक बार ड्रम क्लीनिंग यूज़ करना है। फ्रंट लोडिंग में जितने भी आगे पीछे अगर मॉइस्चर लगा है तो मॉइस्चर को साफ करना है, जिससे मशीन में आपका कभी भी रस्टिंग का इशू नहीं आएगा। मैक्सिमम मशीन जो ख़राब होती है उनका जो बेस होता है वो सड़ जाता है और इसलिए मशीन के अगर बेस अगर एक बार ख़राब हो गया तो मशीन के अंदर वाइब्रेशन आएगा, नॉइस लेवल आएगा और ड्रम इम्बैलेंस होने की वजह से मशीन का ड्रम भी डैमेज होता है और मोटर भी डैमेज होता है। तो दोनों मशीन में ये इशू आता ही है। वो रस्टिंग के लिए आपको मेंटेनेंस पे ध्यान देना है, चाहे आप टॉप लोडिंग लो या फ्रंट लोडिंग लो। तो एक बात और बोलना चाहूँगा, चाहे आप टॉप लोडिंग खरीदो या फ्रंट लोडिंग खरीदो, तो सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि आप जहाँ रहते हो वहाँ का वाटर प्रेशर कैसा है। अगर आप एक फ्रंट लोडिंग खरीदने की प्लान कर रहे हो, अगर आपके यहाँ वाटर प्रेशर कम है तो आपके यहाँ फ्रंट लोडिंग नहीं चलेगी। यानी फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन चलाने के लिए पानी का प्रेशर अच्छा होना चाहिए तो ही फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन वर्क करेगी। अगर आपके यहाँ वाटर प्रेशर का इशू है, पानी का प्रेशर कम है, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन खरीदो। टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन लो प्रेशर में भी काम करती है। आज की तारीख में मार्केट में ऐसे ब्रांड भी आ रहे हैं जो 0 प्रेशर में भी काम करते हैं, जैसे कि हायर की टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन हो गई या वर्लपूल के कुछ सिलेक्टेड मॉडल हो गए जो नियर 0 वाटर प्रेशर में भी काम करते हैं। दोस्तों अगर बात करें प्राइस पॉइंट की, यानी कौन सी वॉशिंग मशीन, अगर आप एक 6 किलो की टॉप लोडिंग लेते हो और एक 6 किलो की फ्रंट लोडिंग लेते हो तो दोनों का एंट्री लेवल का प्राइस क्या होता है। दोस्तों अगर आप एक एंट्री लेवल की टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन ले रहे हो 6 kg की, तो अराउंड 10 से 12 हज़ार के रेंज में से स्टार्ट होती है एक टॉप लोडिंग 6 किलो की। अगर आप एक एंट्री लेवल की 6 kg की फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन लेते हो तो उसका स्टार्टिंग प्राइस है 20,000 रुपये। यानी अगर दोनों के प्राइस की अगर बात करें कंपेयर को, तो दो टॉप लोडिंग और फ्रंट लोडिंग के जो बीच का जो गैप है 6 किलो के बीच का वॉशिंग मशीन का, वो अराउंड 10 से 12 हज़ार का गैप है दोनों का प्राइस का। तो अब बात करते हैं कि कौन सी वॉशिंग मशीन ईजी टू यूज़ है। अगर ईजी टू यूज़ वाली अगर बात करें तो दोस्तों दोनों ही वॉशिंग मशीन ईजी टू यूज़ है। दोनों का अभी जितनी भी वॉशिंग मशीन आ रही है, चाहे वो टॉप लोडिंग हो या फ्रंट लोडिंग है, एकदम सिंपल ही प्रोसेस दिया हुआ है।